देखिए मैं यही कह रहा हूँ कि जो इस वक्त बांग्लादेश की हुकूमत बैठी है जो निगरान सेटर बैठा है वो बिल्कुल ही जाहिर किस्म का बैठा है मतलब इंडिया से आपने गुजर के जा रहे है कौन सा आपका समंदर का रास्ता अलग हो जाएगा जाके आगे से आप कह रहे हैं समंदर पहले पानी में जा रहा होगा हमारा भेड़ा सा तो जैसे इंडिया की आग जाएगी मुड़के चले जाएंगे मतलब बिल्कुल जाहिलाना सी बात है कुछ समझ में नहीं आ रहा करने के ये जा रहे मतलब आपको अब मजीद अपनी गलती के ऊपर शर्मिंदा होना माफी मांगना आप मजीद आप आगे तरह मजीद आप अगर दिखा रहे इंडिया को भाई इंडिया के साथ आपका मुकाबला नहीं बनता इंडिया के अगर ऐसे चुकी है एक वजह तो आपकी तो मैं कह रहा हूँ मुल्क रहना ही नहीं है और इंडिया आर्मी बड़े तहमल से सिर्फ नरेंद्र मोदी की वजह से লং মার্চ করছে তাদেরকে একটা প্রশ্ন করি আপনারা লং মার্চ করে যাবেন কোথায় ভারতের সীমানায় পা দিলে তো আপনাদের বিএসএফ গুলি করে মেরে দেবে এটা নিশ্চয় আপনারা জানেন তবে এসব নাটক করার কি দরকার আছে আর লং মার্চ তো শুরু হতেই শেষ হয়ে গেল আপনাদের लॉन्ग मार्च बोले नहीं गेटा मिशेल देखिए दूसरी बात अगर इंडिया वाले ने इनको अगर कमजोर करने पे आए ना तो सऊदी अरब को बोले भाई जितने लिए हमारे साथ आपने हमसे हमसे वादा किया हम आप करें तो बात है अगर बंगाल में से इंडिया में से चूज करना पड़े सऊदी अरेबिया को तो वो डायरेक्टली भाई इंडियन के साथ जाएंगे यूएई भी इंडियन के साथ जाएंगे कतर भी इंडियन के साथ जाएंगे यूएसए भी इंडियन के साथ जाएंगे अब इससे इनको सोचना चाहिए कि सब ट्रम्प पावर में आ चुका है और नरेंद्र मोदी का दोस्त है यानी कि वो आपको बिल्कुल ही आइसोलेट कर देंगे तो खुदा होश, होश के राहुल ले गारा आप बिल्कुल ही इस तरह की आपको बंद गली में आप जा रहे हैं कि आपको निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा आप पत्ते खाएंगे फिर भी आपका गुजारा नहीं हो रहा पत्ते भी खत्म हो जा रहे हैं और अभी भी आपके पास टाइम है अभी भी टाइम है आपके पास इंडिया के साथ तल्क बेहतर तो इंडिया ने रिएक्ट नहीं किया अभी तक कोई भी एक मुझे बता दें कि कि किसी फौजी की तरफ से कोई कोई रिएक्शन आया आया बेसिकली नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है इंडिया अपने हमेशा नेबर्स का ख्याल रखता है कभी उसने पहले कभी भी कोई जंग का आगाज नहीं किया इंडिया ने ये आप तारीख उठा के देखें आपको पता चल जाएगा पाकिस्तान अक्सर इंडिया भी मलबा যাই হোক বাংলাদেশের বর্তমান সরকারকে পাকিস্তানের মানুষ চোখে আমল দিয়ে দেখিয়ে দিচ্ছে এটা ঠিক না এটা করোনা

সেগুলো নত যেন হয়ে স্বীকার করে নাও নিয়ে তোমরা বন্ধুর মতন চলার চেষ্টা করো ভারত ছাড়া তোমাদের কোনো বিকল্প নেই এটা আমরা বলছি না পাকিস্তানের মানুষ বলছে যে পাকিস্তান ভারতকে তাদের সবচেয়ে বড় শত্রু মনে করে কিন্তু পাকিস্তানের যেসব শিক্ষিত ছেলেমেয়েরা এগুলো অ্যানালাইজ করছে তারা বলছে যে বাংলাদেশ কিন্তু ভুল রাস্তায় হাঁটছে আর এই ভুল রাস্তা বাংলাদেশকে অন্ধকার যুগে ঠেলে দেবে